वीवर्स अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नोमान वर्ट मोबाइल से। जैसे कि आप जानते हैं कि इससे पहले हम क्यू मोबाइल, ओप्पो, हवावे और सैमसंग डिवाइसेस की हम अनबॉक्सिंग और उनका रिव्यू करते रहे हैं। आपको मालूम होगा कि नोकिया पाकिस्तान में ऑफिशियली लॉन्च हो चुका है और आज जो डिवाइस हमारे पास आई है नोकिया ब्रांड की रिव्यू के लिए वो है नोकिया 6 और आज हम इसकी डिटेल अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका जो फुल रिव्यू है हम आपके साथ कुछ दिनों बाद शेयर करेंगे। सो गाइज मेक श्योर कि आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब हों। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस को मिस ना कर दें। सो गाइज अब हम मूव करते हैं नोकिया 6 की अनबॉक्सिंग की तरफ और ये बॉक्स है नोकिया 6 का। मैं आपको जनरली इसके जो बॉक्स के ऊपर जो स्पेक्स मेंशन है मैं आपको जनरली बता देता हूं। इसमें आपको मिलेगा एंड्रॉइड वर्जन 7.1.1 नगेट और इसकी जो प्रीमियम क्वालिटी है उसमें जो है यूनी बॉडी है और इसमें जो मटेरियल यूज हुआ है एल्यूमिनियम यूज हुई है और इसमें आपको 4G LTE मिलेगा। इसकी जो रैम है वो 3 GB है और इसमें जो बिल्ट इन स्टोरेज है वो 32 GB है। इसको आप एक्सपेंड भी कर सकते हैं माइक्रो SD कार्ड के साथ। इसमें आपको जो 16 मेगापिक्सल कैमरा मिलेगा और इसका जो फ्रंट कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल कैमरा है और इसमें आपको 64 बिट ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलेगा। इसकी जो चिपसेट लगी हुई है वो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की। इसमें आपको 5.5 इंच फुल HD डिस्प्ले मिलेगा और इसमें स्मार्ट एम्पलीफायर भी मिलेगा, काफ़ी लाउड स्पीकर इसमें आपको मिलेगा। सो अब हम स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग को और बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। और इसको सो गाइस बॉक्स ओपन हो चुका है और इसको हम ओपन कर लेते हैं। और इनसाइड द बॉक्स आप देख सकते हैं सबसे ऊपर आपको मिलेगा स्मार्टफोन इटसेल्फ और स्मार्टफोन को हम साइड पे कर लेते हैं और इसकी तरफ हम बाद में जाएंगे। और आई गेस ये इसका वारंटी कार्ड है। सो गाइस ये एडवांस टेलीकॉम की वारंटी के साथ आता है 1 ईयर नोकिया 6। और अब हम इसकी जो एसेसरीज़ हैं इसके साथ जो आई हैं नोकिया 6 की वो हम देख लेते हैं। इसके नीचे ये आपको सिम इजेक्टेड टूल मिलेगा नोकिया 6 का, इसकी सिम स्लॉट्स को ओपन करने के लिए। और इसके नीचे ये इसकी कुछ यूज़र मैनुअल बुक्स हैं, यूज़र गाइड्स हैं नोकिया 6 की। ये साइड पे आपको एक और बॉक्स मिलेगा, इसमें देख लेते हैं क्या क्या एसेसरीज़ हैं। इसमें आपको ये इसका चार्जिंग एडेप्टर है नोकिया 6 का और इसको साइड पे कर लेते हैं और देख लेते हैं कि ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है या नहीं करता। और ये 2 एम्पेयर का है और ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता। और आप देख सकते हैं इसकी जो एसेसरीज़ है नोकिया 6 की आपको ब्लैक कलर में मिलेंगी सारी एसेसरीज़। ये इसके एंट्री हैं नोकिया 6 के। ये इसकी USB केबल है, चार्जिंग केबल। सो गाइस अब हम मूव करते हैं हैंडसेट की तरफ और आप देख सकते हैं नोकिया 6 इज इन माय हैंड फाइनली। और अगर हम इसकी डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा इसका फर्स्ट इंप्रेशन और काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन बनाया गया है नोकिया की तरफ से। और मैं बिल्कुल ही ऐसा एक्सपेक्ट कर रहा था कि नोकिया अपना डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी जिस तरह इसने हमें इंट्रोड्यूस करवाई है काफ़ी अच्छा इसका डिज़ाइन है। और इसकी जो बिल्ड मटीरियल यूज़ हुआ है इसमें एल्यूमिनियम यूज़ हुई है और आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन काफ़ी खूबसूरत बनाया गया है और आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसका डिज़ाइन कितना खूबसूरत बनाया गया है और माइंड ब्लोइंग डिजाइन है। और इसको बूट कर लेते हैं।
सो गाइस आप देख सकते हैं Nokia 6 बूट हो चुका है और इसका डिस्प्ले आप देख सकते हैं काफ़ी शार्प डिस्प्ले और काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले है इसका। और अगर हम इसके फर्स्ट इंप्रेशन की बात करें तो इसका फर्स्ट इंप्रेशन काफ़ी अच्छा मुझे लगा है। और अब अगर हम इसके मजीद रिव्यू की बात करें तो इसका जो फुल रिव्यू हम आपके साथ कुछ दिनों बाद शेयर करेंगे, जिसमें आपको इसका गेमिंग रिव्यू, इसका कैमरा रिव्यू, इसके जो फिंगरप्रिंट स्कैनर की परफॉर्मेंस आपके साथ शेयर करेंगे। सो गाइज स्टे ट्यून और मेक श्योर कि आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब हों। सो गाइज दिस इज मी नोमान साइनिंग ऑफ फ्रॉम वर्ट मोबाइल रिव्यूज। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।